Welcome to my channel. Today's video is about the perfect काढ़ा रेसिपी। आपको तो पता ही होगा, मेरे फैमिली ने अभी कोविड से रिकवर किया है और इसका पूरा जर्नी मैंने यूट्यूब पे डाला था। और इस कोरोना के टाइम में उन्होंने यही काढ़ा पिया था थ्रू आउट द पीरियड ऑफ आइसोलेशन। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। बट बिफोर दैट, please click the like button if you like this video and please subscribe if you are a first time viewer to my channel. Don't forget to follow me on Instagram as well. तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ये परफेक्ट काढ़ा। For this काढ़ा, the ingredients are as shown on the screen, like some लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च, और दालचीनी, तुलसी के पत्ते, तेज पत्ता, हल्दी और बड़ा सा अदरक। उसके लिए मैंने लगभग 1 लीटर पानी लिया है और 1 लीटर पानी से आपको ½ लीटर काढ़ा मिलेगा। तो 1 लीटर पानी को हम बॉईल करेंगे इन सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ। पहले हम तेज पत्ता डालेंगे और फिर हम जो हमारे पास ये जो बड़ी वाली काली इलायची होती है उसको हम अच्छे से क्रश कर लेंगे और डालेंगे। दो छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची फॉर 1 लीटर ऑफ काढ़ा, 1 लीटर ऑफ वाटर, जिससे आपको लगभग ½ लीटर यानी कि 1.5 गिलास काढ़ा बन जाएगा। और थोड़ी सी दालचीनी, 2 से 3, इसको हम ऐसे ही तोड़ के डाल देंगे। अगर बहुत ही बड़ी मोटी पीसेस होगी तो थोड़ा छोटा कर देंगे। और फिर ये जो काली मिर्च या फिर पेपर सीड्स हमारे पास है ब्लैक वाली, इसको हम क्रश करेंगे। और आपने देखा होगा मैं इस मोटर एंड पेसल यानी कि इसका यूज़ कर रही हूँ, जिससे मैं इसको क्रश कर रही हूँ। तो इससे वो ज़्यादा उसके वैल्यूज़ रिटेन होते हैं, न्यूट्रिशनल वैल्यूज़। और घर में जो तुलसी के पत्ते होते हैं हमारे, वो तुलसी के पत्ते मैंने ले लिया है 12 से 15। और आखिरी में हम अच्छे से अपने जो अदरक को साफ़ कर लेंगे, पील कर लेंगे और उसको अच्छे से क्रश करेंगे। अदरवाइज़ आप इसको ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और लास्ट में 1 छोटी चम्मच हल्दी, और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। और ये तब तक उबालेंगे जब तक ये हाफ ना हो जाए। दिन में 2 से 4 बार कोरोना के टाइम आप ये पी सकते हैं, और एज अ प्रिवेंशन अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए 1 बार दिन में पी सकते हैं। तो ये जो काढ़े, बहुत सारे काढ़े की रेसिपीज़ हैं मार्केट में। अगर ये काढ़ा का टेस्ट थोड़ा सा स्पाइसी और थोड़ा सा कड़वा होता है, तो अगर आप नहीं पी सकते तो इसमें आप जब आप हो गया है काढ़ा रेडी, जब आप इसको स्ट्रेन कर लेंगे, इसको थोड़ा वार्म ही पीजिए ताकि इससे मैक्सिमम इफेक्ट मिले। 1 चम्मच हनी डाल के इसको मिला लीजिए। बस काढ़ा रेडी। अगर आपको ये रेसिपी और ये वीडियो अच्छा लगा, मेरा काम अच्छा लगा, तो प्लीज़ इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। आई शेयर हेल्थ, fitness, exercise and weight loss related content every week. So click subscribe to get notified.